एक बार की बात है, जिमी नाम की एक छोटी बिल्ली समुद्र के किनारे खेल रही थी। लहरों को आते जाते देखकर वह बहुत उत्साहित हो रही थी। अचानक तेज लहर आई और उसे खींचकर समुद्र में ले गई। जिमी डर गई और उसे तैरना नहीं आता था। तभी एक दोस्ताना डॉल्फिन जिसका नाम सैम था वहां आया। उसने जिमी को अपनी पीठ पर बैठा लिया और तट की ओर तैरने लगा। जिमी ने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर दी, पर जब उसने देखा कि वह सुरक्षित किनारे की ओर जा रही है,